मतलब मेरा फन वाला पार्ट तो खत्म हो गया, तू जिस हिसाब से चलेगा मैं तैयार हूँ। आराम से चलेंगे यार, 70 पे चलेंगे। अब तेरे को ड्रोन उड़ाने उड़ा, ड्रोन की बैटरियां खत्म है, तीन ड्रोन की बैटरी उड़ा दी। हाँ, डे वन पहली बैटरी खत्म हुई, डे टू दूसरी बैटरी खत्म हुई, आज तीसरी लिंक शेड पे उड़ा दिया, तो तीनों बैटरी खत्म है। और मैंने कल चार्ज भी नहीं लगाया ड्रोन, क्योंकि हमारे पास पहले ही इतना सामान है। Let's go. So we are just about 25 kilometers from Khalsi, which is on the Leh-Srinagar highway. So say around 5-10 kilometers before we merge with the highway. Let's see, should not take more than 30 minutes, and that is where we'll take a proper break for lunch. It's been some time. I think we had breakfast at 9, it's almost 3 p.m. 6 hours. Of course, the protein bars help, but the road is going to be majestic like this. The off-road patches are gone. So 125 kilometers from Vanla is Leh. I've heard it's a double lane from here, and let's hope it is like that. Yeah, I would prefer any place where we can find a mushroom capsicum onion pizza with extra cheese topping, so I will compromise with that. And along with that, to top it off, I would prefer a virgin mojito. It's saying keep on going bro, keep on going. Vanla is kind of nestled between these huge mountains yaar, matlab imagine bhi nahi kar sakta koi idhar andar hoga. Bahar se kaise dikhte honge bade bade pahad, kuch hogi nahi city andar hai na. Me and there was another guy Jason who also rides a Versys, 3-day trip, one day going to Kufri, second day rest, something like that. Okay, so we went to this Kufri mein na upar jaake ek, हाँ हाँ मैं क्रॉस कर लिया कुफरी में, ऊपर जाके ना एक जू आता है, देर इज़ अ जू कुफरी. हाँ, सो आई डोंट नो, उस टाइम पे सर्दी थी, इट वाज ऑल स्नोड आउट, बर्फ थी रोड पे, एंड वी वर ऑन अ इन फ्रंट ऑफ द जू, सो देर वर लॉट ऑफ पीपल हु वर विजिटिंग द जू. बर्फ का टाइम है, टूरिस्टी क्राउड वॉज देयर, एंड आई वॉज ऑन माई वर्सेस, एंड सम हाउ आई यू नो प्रेस द फ्रंट ब्रेक हार्ड ऑन अ रोड दैट हैड स्नो. And I was riding at what, maybe crawling basically, 10 km/h. Obviously, I fell. And what happened to the SH42 Shad top box was, it burst open in the snow. And because of the impact, the SH42 top box burst open. Lock hua gaya bhaad mein, dhad khul gaya. Theek hai? And what happened next was even more amazing. So, I used to pack stuff without you know partitioning, maybe using some separate bags inside it. Mere kachche aa gaye gir gaye road pe bahar. Kachche road pe pade hue hain barf mein. Aur wahan pe public dekh rahi hai hua kya hai, ek to banda 34 speed pe gira kaise, aur upar se kapde gir gaye barf mein, barf mein se geele geele kachche utha raha hu main. 106 kilometers to Leh. Oh yaar, where let's do it yaar. Yeah, chal main tere piche chal raha hu, khada hoke chala raha hu, teri footage aayegi, but tu tez ja raha hai, ab dheere ho ja thoda, agar footage banwani hai to. I am fine otherwise, no issues, since you are a YouTuber I thought I'll help you get some more money out of your esteemed business that you have established. Finally we have merged. Butta TV vlogs, kya baat hai yaar, kya baat hai. Khalsi checkpost hai na, Leh 97 yaar. Punjabi daba hi hai jahan tune roka hai, kaun sa hai, Millen. Theek hai, yahi khate hain, theek hai, samne fruit food bhi mil raha hai yaar, kuch khana hua to wo bhi le lenge, theek hai. Well deserved break yaar. A few moments later. Chale bhai. हो गया लंच? टू आवर्स हैं, आई डोंट थिंक सो मोर देन दैट. माय टायर्स आर परफेक्ट फॉर दिस, कहीं तो परफेक्ट मिले.
क्या धूप लग रही है यार पहाड़ों पे। वाओ यार, इट्स अ स्टेट ऑफ द आर्ट मशीन दैट यू राइडिंग। मैंने कहा था रीजनरेटिव ब्रेकिंग है, जितनी देर इसने हमने लंच किया इसने भी लंच करके माइलेज बढ़ा दी तेरी बाइक ने। दिस इज हैज गॉट हिज जीन्स फ्रॉम बजाज। टाइगर 1200 गिविंग 1200 की माइलेज, क्या बात है। कोई है नहीं है आज। ओ ये ऑल क्लियर। बीच में जा रही है दो सब, बीच में जा रही है एक थार और एक स्कॉर्पियो, मिलिट्री वाली भाई जी, जिप्सी। हाँ जिप्सी, हाँ। एक बड़े से पहाड़ पे, एक पहाड़ पे लिखा हो इंडियन आर्मी रेजिमेंट ए वो एबीसी, अगले पहाड़ पे लिखा हाय कॉमा नीचे दिस इज अभिनव भट। ऑल क्लियर ब्रो, ऑल क्लियर ब्रो। ओ यार 100 टच हो गया यार इजीली, क्या मस्त रोड है। बट ये नहीं पता लगता कि आगे साला गड्ढा है, टर्न है, क्या है, टर्न है लेफ्ट पता है। लवली, आई लव दिस वन यार, ये जो राइट में है देख पहाड़, क्या ये छोटे से चट्टान के ऊपर, क्या चट्टान नहीं है यार, व्हाट इज दिस, माउंटेन का एक छोटा सा पार्ट क्या है ऊपर रखी हुई राइफल, क्या है वो राइफल नहीं क्या बोलते हैं उसे, तोप का छोटा भाई, मोटर गन। हाँ ये वो सामने से मुझे लगा ये भी लेकर आ रहा है तालिबान से। आदम आपको उड़ाती। सो सनी देओल दामिनी में फर्स्ट चॉइस था ही नहीं, मतलब कौन था उसके अलावा, तूने क्या बोला। हाँ ओके, हाँ हाँ ऋषि, ऋषि कपूर और, ऋषि कपूर और मनी ये मीनाक्षी, ना ना मीनाक्षी चादरे, मीनाक्षी चादरे, यस। हाँ बढ़िया मूवी थी यार भाई, हमारे टाइम में ना वो अपने आप में काफ़ी ए कैटेगरी की मूवी थी वो। अच्छा उसमें कल तो नोटिस किया कि अमरीश पुरी की मूवीज़ में हमेशा, जैसे तीन चार मूवीज़ देखी हो उसमें ना एक नॉर्मल एक ना उनका अमरीश पुरी के घर का एक रूम दिखाते हैं, जो विलन्स के घर का रूम होता है, उस पीछे वाली जो पेंटिंग होती है ना वो हमेशा घोड़ों की होती है, सात घोड़े भाग रहे होते हैं, तो कोई याद है वो विजुअल, बाल कैसे साइड में करता है यूं करके। सेक्सी। आई थिंक ZX 14R वॉज ऑल्सो बी योर फेवरेट मोटरसाइकिल राइट, यू लाइक बल्की मोटरसाइकिल्स ना, यू लाइक देम बिग एंड वोलप्चुअस। कोई आ रहा है क्या भाई, है कोई, ए बुड्ढा घर पे है। कुछ नहीं है, अब बहुत दूर है, बहुत दूर है यार। एक्चुअली देर आर थ्री टाइप्स ऑफ पोल्स इन द वर्ल्ड, वन इज नॉर्थ पोल, देन इज साउथ पोल, देन इज सास पोल, विच इज फाइव। तूने WWE देखना कब छोड़ी है। ओ माई गॉड यार, मैं अब इतना ज़्यादा उसमें एक्शन नहीं है यार WWE में अब। नहीं नहीं एक्शन इन द सेंस द स्टोरी लाइन्स आर वेरी पुअर एंड प्रिडिक्टेबल। वो जो ऑस्टिन और विंस मैकमैन, ऑस्टिन और विंस मैकमैन का जो होता था ना, ओहो भाई साहब ट्रिश स्ट्रैटस भी क्या ही बोले यार। और ट्रम्प कार्ड्स, और रुकियो उसके बाद तू मत करियो क्रॉस। हाँ ट्रम्प कार्ड खेले नहीं, ट्रम्प कार्ड हाँ ट्रम्प कार्ड, ओ मेरे वाले की चेस 46 है तेरे वाले। हाँ इसका वेट योकोसुना का वेट बोल दूंगा। ये जो ऊपर आके प्लेटू आ जाता है ना यार, ये दिस फ्लैट एरिया कितना बढ़िया है, चढ़ाई चढ़े फ्लैट आ गया, लैंड ऑफ लिकिर गोम्पा। तू एक्चुअली एक्सपल्स पिछली बार ट्रिप पे इसलिए लाया था क्योंकि तूने उसके एक बड़ा कराया हुआ था ना बोर, बिग बोर। भाई ये होती कैंपिंग की पूछनी चाहिए, फॉइल लेके जाए जा रहे हैं वेस्ट बंगाल से भाई, ये है लद्दाख का जज्बा।
यार सुपर मीटियोर 650 ओवरटेक कर गया यार, अब मैं क्या करूंगा यार। ओ यार व्हाट अ ब्यूटीफुल रोड यार, ऐसा लग रहा है सामने आसमान में जा रही है यार रोड, लुक एट दैट सेक्सी। ओ यार सामने से और सीधी है रोड अभी, वाह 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 वाह। रुक जा रुक जा रुक जा रुक जा रुक जा, आजा आजा क्लियर है। यहां से देखो कॉन्फ्लुएंस ऑफ रिवर्स दिखेगा, तूने आज तक कभी नहीं देखा होगा। बतेरे देख ली बोल। यहाँ नहीं रुक, यहाँ ये देखा आगे जहाँ रुके बाइकर्स, रुक जा देख, एक तो सूखा पड़ा है, चल साल है ऐसे मैंने करोड़ों देख लिए। इधर तो दूसरी रिवर है ही नहीं भाई, खाली पड़ी है, लोग नीचे थार लेके गए हैं। देख राइट में एंड यहाँ पे देखो बाइक कैसे नीचे जा रही है अपने आप। कुछ ऑफ रोडिंग की कसर रह गई है तो आ जाओ। हाँ ये मैग्नेटिक हिल बाइक पड़ गई आगे, भाई रेस दे दी मैंने मैग्नेटिक हिल में, बाइक पड़ गई। ओए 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 वाओ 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 यार वाओ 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 वाओ। ओ यार आ गए पेट्रोल पंप भी आ गया, अब आ गया गुरुद्वारा यार, लेट्स नॉट टॉक शिट। वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। तो सा मे भी अंदर थोड़ा सा आ आ ए ए ओ भाई जा सकते हैं, बेनेली TRK 502 खड़ी है। आज कोई लंगर है क्या, अभी कब है लंगर चल रहा है? 7 बजे 4 बजे 7 बजे 7 बजे ना। नो ड्रोन जोन थैंक्स यार। यार सामने का व्यू देख यार। हाँ यही रुकिए यहीं, यहाँ से ही चल साथ में चल देख, ये साथ में हो तेरे साले, चल 56। देखा राइट में तेरे, यहाँ से हमने फ्लाइट ली थी। मतलब जो बंदा 1 घंटे में ले आता है उसने क्या देखा, वैसे देखा जाए तो रास्ता इज लाइक अमेजिंग भाई, ये जैम लगता है क्या ले में। वेलकम डेलीगेट्स April 26, 2020। अब बहुत पुरानी बात हो गई भाई, ले आ गए ले। चलो भाई अब मैं जरा देखता हूँ होटल का रास्ता। So 223 kilometers for the day, 38.6 km/h average speed, 5 hours 47 minutes of ride time, and here we are at Leh. Yeah. How was the ride, bro? I loved it. Today was amazing. I think yesterday's ride was very good. We enjoyed that, right? Yeah. We were kind of praising the terrain. Yesterday was very different. Yeah. Because yesterday we did a lot of water crossings. Yesterday our halat bhi kharab ho gayi thi Gonmuru engine pe. Then yesterday we did the Lingshetka climb, which was fabulous. Amazing. One of the best climbs that I have done, Abhinav, same as you, right? Full of ruts. Lingshet jaisi and fast climb hai hi nahi is country mein. Yeah. So we did that. But today, I think the terrain was very easy. Yeah. The off-roading was easy. Mm. But it was non-stop. Non-stop, yeah. So non-stop, chale chale ja rahe, chale ja rahe. Mala, yeah, and those consecutive passes were amazing. Ha ha, are amazing. And the views also. Yeah. Wahi to baat hai na. Yeah. You can probably ride in the Aravallis, but you never get the views. Yep. So
एट द एंड ऑफ आई थिंक व्हेन वी वर डिसेंडिंग द सिरसिला पास आई वाज लाइक हो गया मेरा ऑफ रोडिंग का आज हो गया था आई वाज जस्ट वेटिंग कि टर्मैक आ जाए यार थोड़ा सा आराम से चलाएंगे प्लेंटी एंड व्हेन द टर्मैक केम इट डिडंट डिसअपॉइंट अस राइट अमेजिंग रूट थ्रू वानला एंड एक और कौन सा लाया था फुजीला पता नहीं द रोड्स वर जस्ट लाइक दिस वाइंडिंग कांस्टेंटली विद द रिवर ऑन वन साइड एंड देयर वर सम ग्रीन ट्रीज एज वेल अमेजिंग रोड ट्री दिखा तो समझ में आया मेरा डिसेंडेड या अच्छा था वेरी नाइस Yeah, so we have now booked an accommodation at this place called the Mahi Retreat. We wanted to stay here in 2021 when we came in a group of four people. But Sumit at that Berry, time, take a look. So this in is 2021 a, we couldn't. यही अब देख कितना बढ़िया लग रहा है. So it's a good place and a very good view, very good garden as well. Yeah. So वहाँ पे बैठने का एक अलग मजा आता है. So we'll just unpack our stuff and settle down. So condition check of the riding gear. That's Abhinav. He had a jet black riding gear, right? Yeah, it's gray in places and white in places. I don't think anybody would call any of this black anymore. And the best part is the shoe we were discussing while riding, right? I unpacked these shoes. These are brand new shoes. What is the original color of the shoe? Brown? Black. Black. Okay. So it's turned into... Ash it looks tree. Like you are coming out of a cement factory. You know? I just unpacked these shoes... one day before the ride. Yeah. Brand That's new the same, shoes. Same case same as me, case. Right? My shoes were also brand new. So this is my trusted climb gear that I've been wearing for now almost 3 years. And gray color kind of takes to the dust a little better than black. Yeah. That yeah. is the advantage. But the shoes are in a similar state. Brown These shoes. Shoes were brown. once upon a time. Brown shoes. Brand new. First ride. And again, cement factory look with just the shifter part. Telling the story. So परसों पहने ना तूने जूते पहली बार पहने. So amazing ride. Yeah, we'll just unpack our stuff and settle down and then we'll see you in some time. And yeah, I mean, it just feels like a fresh ride now, right? I'm again having that excitement of getting on the bike tomorrow. Yeah, I'm excited too this time. Because today it was kind of lazing off and spending time on Instagram. Yeah, man. So like kept scrolling reels. 60 full maximum capacity.